बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको शादोबाद रखे। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो करते हैं जी शुरू। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर लें प्रेस, ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों आज हम जाएंगे आमा टाउन। पहले तो घर में पैसे डालने हैं तो जाएंगे बैंक में, फिर पढ़ेंगे जुम्मे की नमाज़ और बाद में हम आपको दिखाएंगे उधर बहुत प्यारे खूबसूरत जानवर और परिंदे। तो आइए फिर चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। बैंक में पहुंच गए हैं तो पहले पैसे चेक करते हैं क्या रेट है आज दिनार का। इस तरह का इंटरफेस बैंक BFC। तो आइए रेट चेक करते हैं आज क्या है। पाकिस्तानी रुपीज़ एक दिनार का 411 रुपीज़। पूरी लिस्ट घर में डाल लिए हैं और अब हम जुमा पढ़ने के लिए जाएंगे। नमाज ही पढ़ लिया। अब हम आपको परिंदे और जानवर दिखाते हैं।